कैनन G2010। ये देखिए कैनन G2010, ये मैंने लिया है, थोड़ा टाइम तो हो चुका है, बट आज मैं इसके बारे में आपको बता रहा हूँ कि इस बॉक्स में क्या आया था क्या कुछ नहीं था। थोड़ा लेट हो गया मैं वीडियो के लिए। देखते हैं इस बॉक्स में क्या है। वैसे मैंने प्रॉपर्ली से चेक किया हुआ है। एक प्रिंटर आता है, ये कुछ खाली पेज डाल रखा है। दिखा देता हूँ आपको। देखिए कुछ बोतल आई थी इंक के इसके साथ में ही, जैसे मैंने डाल रखी है, सारा कुछ आया था। ब्लैक इंक की बोतल थोड़ी ही ज़्यादा आती है इसमें इंक, इसलिए कुछ बची हुई है। बाकी मैंने सारा कुछ डाल दिया है। देखिए ब्लैक इंक मेरे पास कुछ बची हुई है और सारी इंक मैंने डाल दी है। तो ये अपना प्रिंटर है। इसे भी एक बार से देखता हूँ कैसे क्या कुछ किया हुआ है। स्कैनर प्रिंटर है प्रॉपर्ली G2010, कैनन G2010। तो इसे अगर मैं बॉक्स से निकाल लेता हूँ, देखिए बॉक्स से निकालने और इसमें कुछ नहीं है, बस एक यूज़र गाइड है, एक सीडी आती है साथ में, यूज़र गाइड पड़ी है, और ये जो लॉक आते हैं स्टार्टिंग में जब निकालते हैं तब आपको लॉक मिलेंगे, और कुछ नहीं है। बस ये कार्टेज के लिए है, इनमें कार्टेज आती है, हमारी प्रिंटर की कार्टेज आती है, ये सब इसके अंदर। और इस बॉक्स के अंदर कुछ नहीं है, ये देखिए कुछ दिया हुआ नहीं है। तो इसे करते हैं हम बंद, छोड़ते हैं इसको अलग। अब देखिए ये हमारे पास प्रिंटर, इसको कैसे इंस्टॉल करते हैं वो भी आज आपको बताऊंगा इस सिस्टम के अंदर कैसे इंस्टॉल करना है। देखिए सारा कुछ दिया हुआ है इसके अंदर, जो कुछ भी है। यहाँ ब्लैक इंक डलती है, यह कलर डलती है। देखिए इसमें मेंशन है कैसे क्या डालना है आपने, सारा कुछ मेंशन होता है इसके अंदर। ये देखिए, चलो अब करते हैं इसको बंद, इसको करने के इंस्टॉल। तो ये था दोस्तों प्रिंटर। जैसे आपने देख लिया है कैसे प्रिंटर है, ये कलर्ड प्रिंटर है। और दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा हो, इसके बारे में मैंने मेंशन किया, तो वीडियो को लाइक करना। और मैं नेक्स्ट वीडियो इसकी बनाऊंगा कि आप इसे सिस्टम में कैसे इंस्टॉल करेंगे, किस प्रकार से आपको सीडी डाल के कैसे इंस्टॉल करना है, वो वीडियो भी आप जरूर देखिएगा। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।